हेलो दोस्तों, हेलो किसान भाइयों। आज का मुख्य उद्देश्य है कि बहुत लोग कन्फ्यूजन में रहते हैं कि देसी मुर्गी को कैसे पहचानें। तो आप देख सकते हैं कि मुर्गा का कलर जो आपको दिख रहा है वो कैसा पूरा सोनाली और ये देसी देसी का चमकता हुआ हल्का रहता है। और इनका पैर देखिए तो पैर थोड़ा पतला रहता है और पंजे में थोड़ा अच्छा, ये शरीर से भी फुर्तीला रहते हैं। इसका यही पहचान है करने का। और एक पहचान है इस मुर्गी को, जैसे आप देख रहे हैं कि इसका आँख के पास पूरा गाढ़ा रेड है, उसी तरह उस प्योर देसी में भी गाढ़ा रेड आपको मिलेगा। यही है दो चीज़ पहचान करने का। बाकी आप लोग ठकाए नहीं।